ठंडे प्रदेश में शराब का सेवन करना एक बहुत सामान्य बात है, क्योंकि शराब जैसे ब्रांडी है, शरीर को गर्म करती है, सर्दी के प्रकोप को कम कर देती है। आप लोगों ने बचपन में ब्रांडी का सेवन तो किया ही होगा। आप में से अधिकांश लोग बचपन के शराबी हैं, उसके बाद तो नहीं पियोगे, लेकिन बचपन में जरूर पियोगे एक दो बार। बाद में पी है ब्रांडी? पी है? कैसी लगती है? खांसी की दवाई, हाँ उसमें भी तो नशा होता है, ठीक ठाक होता है। लोग नाम पे जाते हैं, लोग कहते हैं बियर मत पियो, खराब होती है। बियर में 6%, खांसी की दवाई में 40% अल्कोहल होता है। समझदार लोग बियर वियर नहीं पीते, खांसी की दवाई लाते हैं, फैंसी ड्रिल, नीट फैंसी ड्रिल पी लेते हैं और फिर ऐसे ऐसे झूमते हुए चलते हैं कोरेक्स